गलती से इस फौजी की फाइल नीचे गिर जाती है और ये लाख कोशिश करने के बावजूद इसे उठा नहीं पा रहा होता है। तब ये फौजी इंटरव्यू देने जा रहे इन दोनों से फाइल को उठाकर देने के लिए कहता है। तब ये लड़की फौजी को लात मारकर नीचे गिरा देती है और फौजी का मजाक उड़ाकर दोनों इंटरव्यू देने चले जाते हैं। तभी इस लड़की की नजर जमीन पर पड़े फौजी पर पड़ती है। तब लड़की फटाफट फौजी को उठाती है और उसे बैसाखी पकड़ा देती है। तब लड़की इससे पूछने लगती है कि आप यहाँ आए क्यों थे। तब फौजी इसे बताता है कि मैं दरअसल यहाँ मैनेजर की पोस्ट के लिए इंटरव्यू देने आया हूँ। तब ये कहती है इंटरव्यू देने तो मैं भी यहाँ आई हूँ और फौजी को अपने साथ वेटिंग रूम तक ले जाती है। उसके बाद ये तीनों इंटरव्यू रूम में बॉस का वेट करने लगते हैं और ये दोनों यहाँ भी इस लड़की के कपड़े का मजाक उड़ाने लगते हैं। तभी ये फौजी कपड़े बदलकर यहाँ बॉस की सीट पर बैठ जाता है। तब ये कहता है, अबे लंगड़े तेरी हिम्मत कैसे हुई बॉस की सीट पर बैठने की। तब ये कहता है, जबान संभाल के बात करो क्योंकि मैं इस कंपनी का मालिक हूँ। और ये दोनों को बताता है कि मैं लंगड़े फौजी का नाटक करके तुम तीनों की ईमानदारी का टेस्ट ले रहा था जिसमें तुम दोनों फेल हो चुके हो और ये इस लड़की को कंपनी का मैनेजर बना देता है।